और अंग्रेज़ ने दौर दी दोस्त मेरा कण एक ठाके ते हाथ सफर ये देखो असे जो चाबी लैसु ना ये देखो चाबी ते इडो ऑन थी गए वे व्यूअर ये बिल्कुल चलता सिस्टम देख नो यार साहब रखी नाल देख नो साले को बम से उड़ा दूंगा एक बार हाथ में आ जाए। कंडीशन है। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर क्या हाल ठीक है तो बिया ठीक है मैं मोहम्मद दान है तुसे तो मेरा YouTube चैनल देरवाल मुंडा उम्मीद करा ठीक हो तो बिया ठीक हो सी आज असा आए वदे हुसैनाबाद बस्ती हुसैनाबाद बस्ती वदे सारे पिछो चौक दिखदा पिया होती ए एक बहु वड्डा डैम बणया खड़ा है इतो तो मकामी लोग बढ़ाए मैं अपने दोस्त के इलाका कवर कर लिया देखा आया बता इतना बारिश पानी पहाड़ का पानी जितना आते इतना आके कट्ठा थी जो लोग व्यू गिंदे हैं सारे चैनल सब्सक्राइब कर लाइक करके तो सारी वीडियो स्किप नहीं करना। ये जी पुल है ना ये डैम की पुल है नाला है उतों को सारा पानी आते कट्ठा थी के इलाके का ये नदी को इन अंदर दाखिल थी वेंदे इस टाइम भी इन पुल च पानी खड़े थी साहब जुल के अगू तो व्यू गिंदे हैं ये सारा डे पे ये सारा डैम है व्यूअर एडे गिनो दे आओ ये सारा बहुत वड्डा डैम ही वे मेरा दोस्त आदे जो दानिश इंदे विच जरा पानी खड़े ना कम अस कम बहुत ज्यादा पानी खड़े थिया ये तो मैं दिखावा चाह व्यूअर दे देखो ये डैम ही वे इतना सारा पानी आंदे और इतना जमा थी इडो को जो मेरे दोस्त खड़े ना इडो पानी आंदे इन जमा थी बार ये तो थोड़े थोड़े पहाड़ दिखते पे सन थोड़े थोड़े पहाड़ असा बिल्कुल पहाड़ का नाल आए खड़े हैं और बकायदा इस डैम का व्यू किधर से ये देख गिनो ये देखो ये बार सोचे पे तो दानिश कितना पहुंच गया दानिश आज पहुंच गया तो पुराने दौर की इमारत का नक्शा बनया खड़े हुए ये मेरे दोस्त की जाए बन्नी ते दमान का इलाका तो अंदर जुल के उन्हें जा वगैरह उन्हें अबू का रहन सहन तरीका दिख लेना कि मेरा पन क्यों जिंदगी बसर करें पा ये दोस्त होने अबू होने का बिस्तरा सामने ट्रैक्टर वो तो बाद बाइक मेरी अपनी खड़ी थी माल बद्धा बैठे वो बद्धा बैठे ये बर्तन ये टाइम धोते लाते सारे बर्तन धोते लाते टेंशन कह नहीं सारे अंगड़े लाते बिल्कुल फिट थे लाते तैयार बस जो सालन वगैरह आसी बस पाँव वाली देर बकाया है ठीक वो ट्रैक्टर खड़े थे सरला शला मरे ने चाबी लब दिया था चला के दे हैं आज ये बर्तने का हाल है दे पे हूँ अस ये कमरे अंदर जुलने इतो तो माहौल दिख लेने है ये खैर थे सुभान अल्लाह चाबी दिखाए सही इन लोग यहाँ चाबी हथ लाछा वजन थिया खोलो सही बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अल्लाह अकबर बिस्मिल्लाह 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 सुभान अल्लाह ये दिखाए सही बिल्कुल हर शय रेडी है पुराने दौर की हर शय लाती थी ये देखो ये दोस्त होने अबू नहीं थी रांधन ये सच्चा घू टंगिया खड़ी केड़ी शा टंगी खड़ी है पानी टंगिया खड़े कोई समझ ये सामने घड़े वगैरह लाते थे ये पुराने दौर की छाती पाती खड़ी है पुराने दौर का पता है उस तो बाद ये देख गिनो अंग्रेजी दौर की कारतूस है ये कारतूस है भाई और इन लाइसेंस भी है पिया और अंग्रेज ने दौर दी दोस्त मेरा कण एक ठाके ते हाथ सफरा बन्नी दी गुजरान वे बंदूक का निजाम है दोस्तों एक क्लास बंदूक जैसे पूरी वीडियो जोड़ चाहिए बदरा सू ते हुन क्या देखो हुन जुलदा पे भों देखा भैया हुन दा भी भों किता ये कमरा खाली है भों किता है सुभान अल्लाह ये दिखाया सही ये सिर्फ एक लोगों को खाने वास्ते दिखाया गया जो एक कमरा भों शोहा खत्म थी जाए
ये पता कोई नहीं इधे खुफिया राज है इतना एक बिया जमीन तलो खट्टी पर उन्हें बेच भों पूरी पैन बड़ा अजीब बंदा यार इनो कितो तरीके आवे ने चलो खैर ये होल व्यू दे दे रहा है वैसे बंदूक सारे नाल भी है भाई यार इना कोई गोलियां छोलियां पैना चेक चेक करो इनको हाँ का माका कारतूस महंगा है चलो माशा असा तो गुड़ा है ना हैंड ब्रेक से ये खड़े हमारे दोस्तों निकलो पुराना ट्रैक्टर है बहुत पुराना है 86 मॉडल है और तो सोचो आज 2022 86 मॉडल है 1986 का है टायर में जेन्युइन जेन्युइन खड़े हैं वो दो था दे टायर जनवे खड़े आज ना सही को स्टार्ट करे पे कटते पे बारो देखो पहले सलाह दे उठदे नहीं उठदा चलदे नहीं चलदा आज कुछ चेक करे दे हैंड ब्रेक और धीरे देखो जदा असा इडो ये तो आवाज आने पियो सी ये चालू नहीं पिया थी ना और परवाल भाई ने उडो चालू करे दे पर ये देखो उता चालू कंडीशन करने पे तो चिड़िया वगैरह बाहर थी ना पे चालू थी आसी इंशाल्लाह जले चालू थी ना पे तो पूरा पूरा माहौल दिखने आए एक वसा चालू आज करने पे इन उतला सिस्टम ला गए उतो हाथ देवने आवाज होए दे दसा है छोड़िया ने भी दसा मैं यार हाथ छोड़ना यार मेरे हाथ ना हुए है तो फुल गिन गए उधर स्टार्ट किया मैं दसाया नहीं हाथ छोड़ने नहीं छोड़ना दसा में जले हाथ छोड़ना होए दसा दसा में दसा में दीवार बिल्कुल बिल्कुल माहौल में बाजार बड़ा मजा आना वैसा को आज ये ट्रैक्टर को स्टार्ट करके सब बारो इदा माहौल देखने हर हाल जगह आज को स्टार्ट करने 86 मॉडल ट्रैक्टर है बोला खबर कदा नसीब बन दिया मन वास्ते सारी कोशिश कर की है सारी कोशिश की है ये स्टार्ट नहीं थी हुन आखिरी कोशिश दुआ कर तू स्टार्ट थी पवे असा होने को पिछू ते लिवर्स करने जोर ला के एक वसा चल जे स्टार्ट करने चल जे स्टार्ट थी क्या बता बिस्मिल्लाह ना स्टार्ट थी क्या बोला हाथ को जोर ला के अंदर खड़े सो ताकि खड़ा रहे बंदे पहले दोस्तों असा ट्रैक्टर को थी खड़ाते काम कार अपना छोटा मोटा जरा करना से करके तो भज गए हैं क्योंकि दोस्तों जरा बुना बड़ा गुस्से वाला बंदा है को पत्ते ट्रैक्टर स्टार्ट थी ना कहीं सारे लोग जितना को जोर लाए से ना जितना कोशिश की से सारे ट्रैक्टर स्टार्ट नहीं थी आप उन्हें को खड़ाए से इतना सारे लोग सीमेंट फैक्ट्री बढ़ती है पहाड़ वाली साइड थोड़ी जो व्यू दिखानी है निका जगह अस्पताल है वो व्यू दिखानी है वो विलाग लग रहे हैं एंड पीछे ये लेकिन सीमेंट फैक्ट्री बन रही पई है अजा काम जारी है तो पहले ही अस्पताल की लागत देखो चा 13,653 मिलियन तारीख आगाज 15 तारीख 14वां महीना 2020 तारीख तकमील जडा मुकम्मल थी है 14 तारीख 10वां महीना 2020 6 महीने के अंदर अंदरों यह अस्पताल बनी खड़ी है तो थोड़ा जहा व्यू दिखा रहा जिनते 1 करोड़ तो 30 लाख रुपया लग गया खड़े ये देखो ये अस्पताल है ये अस्पताल बनी खड़ी है हेठ अंदर को बाहर को व्यू देख नो ये देख नो दोस्तों ये भी बिल्डिंग है तो पहाड़ का माहौल चेक कर गिनो पहाड़ का ये पहाड़ दे उतो सामने तो पहाड़ दिखता पिया ये पहाड़ दे उतो तो सिस्टम साडे गिनो पहाड़ दे उतो बादल छाए खड़े ते बारिश का मकान है सारे पहाड़ दे अगो ही सेंटर हिच ही ये नवी अस्पताल बने खड़ी जिहदे उत्ते 1 करोड़ 30 लाख रुपया लगाने उस्मान बुदार दी मार्फत है बिल्कुल फिट तरीके नाल उस तो बाद ये वार्ड है पिया इतना धान वगैरह निजाम मेडिकल वगैरह सिस्टम सारा कुछ होंदे पिया अस्पताल से कैप्चर करनी है
ਉਹ ਅਸਾਂ ਕਰ ਕੀਤੀ ਹੈ ਹੁਣ ਫਾਈਨਲੀ ਦੋਸਤੋ ਇੱਥੇ ਹੀ ਕਰਿਆ ਪਿਆ ਵਲੌਗ ਦਾ ਐਂਡ ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਿਲਸੂ ਨੈਕਸਟ